Hello students, good evening to all. Myself Siksha Maurya. Today I am discussed about heart sounds, normal heart sounds. So first है हमारा S1. S1 कौन सा होता है? फर्स्ट हर्ट साउंड. फर्स्ट हर्ट साउंड को हम S1 से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसे कहते हैं लव. प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ AV वॉल्स एंड ट्राइकस्पिड एंड मेट्रल वॉल. नेक्स्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया है एवी वॉल को, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल को, जिसमें आता है हमारा ट्राइकस्पिड एंड मेट्रल वॉल्स. तो ये जो वॉल्स होती हैं वो प्रोड्यूस करती हैं फर्स्ट हर्ट साउंड, जिसे कहते हैं लव. सेकेंड हर्ट साउंड है हमारा, जिसे हम S2 से रिप्रेजेंट करते हैं, इसे कहते हैं S2. और इसे कहते हैं डब. उसे कहते हैं लव, इसे कहते हैं डब. ओके. सो प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनार वॉल्व. ये कब प्रोड्यूस होता है? जब हमारी सेमी ल्यूनार वॉल्व क्लोज हो जाती हैं तो हमारा S2 साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसे कहते हैं हम डब. सो फर्स्ट है हमारा लव, सेकंड है हमारा डब साउंड. नेक्स्ट हम देखते हैं अबनॉर्मल हर्ट साउंड. अबनॉर्मल हर्ट साउंड कौन कौन से होते हैं? S3 एंड S4. ओके. S3 हमारा जिसे कहते हैं थर्ड हर्ट साउंड, ऑल्सो नोन एज वेंट्रिकुलर गोलैप्स. जो हमारी वेंट्रिकुलर्स होती हैं, गोलैप्स होती है, मीन्स जो हमारे वेंट्रिकल्स फिलिंग होता है उस दौरान जो हमारे हर्ट साउंड्स आते हैं उसे कहते हैं S3 साउंड्स. ये कब आता है? जब हमारी हार्ट फेलर होता है. जब किसी भी पेशेंट का हार्ट फेलर होता है तो S3 साउंड सुनाई देता है, इसलिए इसे एबनॉर्मल हार्ट साउंड भी कहते हैं. सो दैट्स क्लियर. नेक्स्ट हमारा S4 साउंड. S4 साउंड्स जो होता है ऑल्सो नोन एज एट्रियल गैलोप. जब हमारा एट्रियल फिल होता है, एट्रियल फिलिंग होती है तो हमारा S4 साउंड आता है. नेक्स्ट हमारा दिस इज़ अ हर्ट साउंड, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड. फर्स्ट कब आती है? जब एवी वॉल क्लोज होता है तब. जब सेमी ल्यूनार वॉल क्लोज होता है तब सेकंड हर्ट साउंड आती है. एंड थर्ड जब वेंट्रिकुलर कोलैप्स होता है. एंड S4 जो होती है तब आती है जब हमारा एट्रियल गैलोप होता है तब. ठीक है. नेक्स्ट है हमारा ब्लड वेसल्स. सो दिस इज़ अ ब्लड वेसल्स. आर्टरीज एंड वेन्स हैव अ 3 लेयर्स. आर्टरीज और वेन्स होती हैं, उसकी 3 लेयर्स होती हैं. ट्यूनिका इंटीमा, ट्यूनिका मीडिया एंड ट्यूनिका एडवेंटेसिया. ओके. इसे कहते हैं आउटर लेयर ऑफ द आर्टरीज. सो सबसे थिकेस्ट लेयर होती है हमारी आर्टरी की, ट्यूनिका मीडिया. नेक्स्ट थिकेस्ट लेयर ऑफ द वेन जो होती है ट्यूनिका एडवेंटेसिया. नेक्स्ट है लार्जेस्ट आर्टरी इन द बॉडी, आयोटा. एंड लार्जेस्ट वेन इन द बॉडी